इसका स्विच दबाएंगे, सॉरी सबसे पहले हम डोर ओपन करेंगे, बाहर डोर ओपन, उसके बाद में जो है ना फ्रीज वाला स्विच दबाएंगे, ठीक है। उसके बाद इसको 3 बार प्रेस करेंगे, 1 2 एंड 3। ये आपका नॉर्मल मोड पे आ गया। अब इसी को डेमो मोड पे करना होगा तो हम फ्रीज वाला स्विच दबाएंगे एंड उसके बाद इसके जो है ना 3 टाइम्स प्रेस करेंगे। ये चला गया डेमो मोड पे। अब हम कोई भी स्विच दबाएंगे ये वर्किंग नहीं करेगा, कुछ भी वर्किंग नहीं करेगा। अब इसी को वर्किंग करने के लिए दोबारा से हम R डोर ओपन करेंगे, उसके बाद फ्रिज वाला स्विच दबा के रखेंगे और उसके 3 टाइम प्रेस करेंगे, 1 2 एंड 3। ये आपका नॉर्मल मोड आ गया। आप इसका टेम्परेचर बढ़ा घटा सकते हैं। ओके, ये सिग्नेचर सीरीज का है।